ऑल ब्यूटीफुल पीपल, वेलकम टू अवर माय न्यू वीडियो। तो आज की इस वीडियो में आप सभी से शेयर करने वाली हूँ 99% स्किन को लाइटन बनाने वाली और ब्राइटनिंग देने वाली बहुत ही अच्छी क्रीम का रिव्यू मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। स्पेशली अगर आपकी शादी होने वाली है या फिर किसी स्पेशली इवेंट्स के लिए आपको अपनी स्किन को गोरा करना है तो आप इस क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसे डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं, स्पेशलिस्ट इसे रिकमेंड करते हैं, आपकी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा यूजुअली काम करती है। अगर आपकी स्किन का ओरिजिनल कलर थोड़ा डार्क है तो आप उसे लाइटन करना चाहते हैं, ब्राइटन करना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत हेल्पफुल है। वीडियो कंप्लीट देखिए, अगर पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, हमेशा हम लोग मोस्ट एंड बेस्ट इफेक्टिव वाइटनिंग क्रीम चाहते हैं। कुछ लड़कियां त्वचा का रंग साफ, सुंदर और गोरा बनाने के लिए मेडिकेटेड क्रीम यूज़ करती हैं, ये जाने बिना ही कि उसके अंदर क्या कंपोजिशन है, कैसे वर्क करते हैं। तो मैं आपको इसकी कंप्लीट जानकारी दूंगी, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराऊंगी। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मेलाग्लो क्रीम के इंग्रेडिएंट्स की। तो इसके अंदर मोस्ट ऑफ 3 इंग्रेडिएंट्स हैं जो कि स्किन लाइटिंग के लिए हेल्प करते हैं, डार्क स्पॉट्स को हटाते हैं, अनइवन स्किन टोन की प्रॉब्लम को दूर करते हैं। मेलाग्लो क्रीम के अंदर लिकोराइज पाउडर होता है जो कि आपके स्किन के इनलार्ज पोर्स पर काम करता है, पोर्स को छोटा करने के लिए हेल्प करता है, स्किन को टाइट करता है, अनइवन स्किन टोन को टोन करता है। और दोस्तों, अगर आपकी स्किन में झुर्रियां हैं और फाइन लाइंस है तो ये उसे कम्प्लीटली रिड्यूस करती हैं और स्किन को टाइट बनाने का काम करती हैं। लास्ट जो कि बहुत इफेक्टिव है आपकी स्किन को लाइटन करने के लिए, इसके अंदर डाला गया है कोजिक एसिड। निशान को खत्म करता है, पिगमेंटेशन को हटाता है, कालेपन को दूर करता है, आपके स्किन से का जो ओरिजिनल कलर है उससे आपके स्किन को लाइटन करने के लिए हेल्प करता है। ये तीनों ही इंग्रेडिएंट फिजिशियन द्वारा रिकमेंड किए जाते हैं स्किन के लिए। और अगर आप चाहते हैं अपनी स्किन को बिल्कुल फ्लॉलेस बनाना, बहुत खूबसूरत बनाना, निशान खत्म हो जाए, स्किन से पिगमेंटेशन दूर हो जाए, तो जब साफ हो जाए, तो आप इस क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। बिना किसी नुकसान के आपको फ़ायदा पहुंचाती है और ये क्रीम खुद डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं। ये क्रीम आपको 13 ग्राम्स के आसपास मिल जाएगी 490 रुपीज़ की, और आप इसे इजीली ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक करें वीडियो को। थैंक यू सो मच।